कवीश्वरो कपीश्वरो दुस्तहार कारणिम क्लेशहारणिम सर्वश्रेयस्करिम सीतां न तो हम राम वल्लभाम। लीजिए मित्रों, सोमावती अमावस्या और सावन के पहले सोमवार का आज से शुभारंभ समस्त मित्रों के घर में सुख समृद्धि ऐश्वर्य एवं मंगलमय हो। इन्हीं भावनाओं के साथ विजय गंगाधारा यमुना धारा अर्धनारीश्वर मंदिर बाबा विश्वनाथ जी का पवित्र क्षेत्र, और हम प्रार्थना करते हैं कि बाबा आप सबके घरों में सुख दे, समृद्धि दे, ऐश्वर्य दे, मंगल करे। लीजिए भक्तों की भीड़ बाबा के दरबार में।